मुंबई, वसई, विरार, नाला सोपारा, मीरा भाईंदर समेत कई इलाकों में जोरदार बारिश जारी। मुंबई में लगातार भारी बारिश जारी है। कई इलाकों में जल जमाव हो गया है। मुंबई में पिछले 3 दिनों से जारी भारी बारिश से आज जनजीवन प्रभावित हो गया है, जिसके कारण शहर के कई इलाकों में जल जमाव की समस्या उत्पन्न हो गई है। सायन स्थित गांधी मार्केट का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जहां पर